सबूरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखेंगे वायरस से बचने के लिए एक बहुत ही इफ़ेक्टिव घरेलू उपाय। इसके लिए हम लेंगे हरी इलायची, जावित्री, लौंग, देसी कपूर या सामान्य कपूर। एक रुमाल लेंगे, उसमें लौंग, जावित्री, कपूर और इलायची को छीलकर उसके बीज और छिलके सभी रख लेंगे। अब सारी सामग्री को रुमाल में अच्छी तरह से बांध लेंगे। उपरोक्त सारी सामग्री बहुत गर्म होती है। इसकी जो वेपर निकलती है उसकी हीट से वायरस नष्ट हो जाते हैं और सर्दी खांसी में भी बहुत राहत मिलती है। अब हमें इसको डीप ब्रीथ करके इनहेल करना है या सूंघना है। अगर आपके पास सैनिटाइज़र अवेलेबल ना हो तो उसके लिए एक दूसरा घरेलू उपाय है, वो भी आप आसानी से उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए हम एक नींबू लेंगे, उसको 2 पीस में काट लेंगे। अब नींबू की कुछ बूंदें हथेली पर रखेंगे और दोनों हाथों से अच्छी तरह से रब करके आगे पीछे अच्छी तरह से लगा लेंगे। नींबू का रस बहुत ही कारगर डिसइंफेक्टेंट है। दोनों ही उपाय बहुत ही आसान और उपयोगी हैं और हमारे घर में भी सारी चीज़ें अवेलेबल रहती हैं, इसीलिए आप भी कृपया इसको ज़रूर ट्राई करें। स्टे सेफ एंड हेल्दी। सबूरी किचन को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।